दोस्तों, भारत में जितना ज्यादा ट्रक को ओवरलोड किया जाता है उतना शायद दुनिया में किसी भी देश में नहीं किया जाता होगा। इस तरह इस ट्रक को भी इतना ज्यादा ओवरलोड किया गया है कि इसमें सामान भरने वाले इंसान का नाम गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया जाना चाहिए। यह ट्रक अपने वजन के कारण पीछे से पूरी तरह से झुक गया है, लेकिन फिर भी ड्राइवर इसे बिना किसी डर के चलाए जा रहा है। और तो और ट्रक में ज्यादा सामान भरकर उसे नरम वाले मिट्टी पर भी नहीं चलाना चाहिए, नहीं तो वहाँ की मिट्टी के साथ साथ ट्रक का भी कुछ इस तरह से हाल होगा। और जब सड़क पर ढलान ज्यादा होती है तो ट्रक पीछे की तरफ लुढ़क जाते हैं। ऐसे में कई बड़ी दुर्घटना